दोस्तों, यदि पुरानी खाँसी से परेशान हैं आप, पिछले कई दिनों से आप खाँसी से परेशान हैं, दोस्तों करना क्या है, बहेड़ा का जो फल होता है उसका आपको छिलका ले लेना है लगभग 100 ग्राम तक और उसको आपको आग पर धीमी आँच में उसको अच्छे से भून लेना है। अब इसके बाद उसका चूर्ण आपको बना के रख लेना है, ठीक है? अब इस चूर्ण का 1 चम्मच 1 से डेढ़ चम्मच शहद के साथ आप डेली इस्तेमाल करें। दिन में 3 से 4 बार आपको इस्तेमाल करना है। तो इस नुस्खे का इस्तेमाल करके दोस्तों आपको पुरानी से पुरानी खाँसी से छुटकारा मिल जाएगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएँ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।